بسم الله الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله اما بعد جی وائس کلیئر ہے آواز صحیح ہے جی سر وعلیکم السلام جی صحیح ہے ٹھیک ہے تو کچھ پریکٹس کر لیتے ہیں قرآن سے ٹھیک ہے یہاں پہ دیکھیں لیلۃ القدر سے سورہ قدر میں یہاں پہ وہ سیگا کہاں پر ہے ابھی ہم لوگ جو سیکھے ہیں فارم ٹو باب افعال افعال یفعلو کہیں پر ہے یہاں پہ فارم فور نا سر ہاں فارم فور فارم فور فارم فور فارم فور ٹھیک ہے افعال باب افعال افعال یفعلو یہاں پہ کہاں پر ہے سورہ قدر کی پہلی آیت میں انزلناہو ہاں ٹھیک ہے انزلناہو انزلناہو جو ہم لوگ ابھی کیے انزلا ینزلو سے آیا انزلا ینزلو انزلنا ہو کا میننگ کیا ہوگا پھر انزلنا ہو میننگ معنی کیا ہوگا ہم نے اسے نازل کیا ہاں صحیح ہم نے انزل مطلب ہم نے نازل کیا انزلا گردان ویسے انزلا انزلا انزلو انزلت کی گردان ہے آخر میں انزل تو انزلنا ٹھیک ہے وی سینڈ ڈاؤن وی ریویلڈ ٹھیک ہے مطلب ہم نے نازل ہم نے بھیجا ہم نے وی سینٹ ڈاؤن یہ مانے ٹھیک ہے انزلنا کسے بھیجا ہو کس کو بھیجا ہم نے ہو ٹھیک ہے انزلنا کے بعد کیا آ گیا ہوا ہو کیا چیز ہے یہ گرامر کے اعتبار سے ہو کیا ہے مضاف الیہ نعت نعت منوط ایسا کچھ ہے کیا کیا ہے جار مجرور ہو کیا ہے مفعول بھی مفعول بھی ہے بہت اچھا مفعول بھی ہے ہو کیا ہے مفعول بھی ہم نے نازل کیا کیا ٹھیک ہے ہم نے نازل کیا کیا ٹھیک ہے انزل نہ ہو لیلۃ القدر کیا ہے نعت منوط جار مجرور کیا ہے یہ لیلۃ القدر یہاں پہ کیا ہے نعت منوط لیلۃ مضاف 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 الیہ صحیح کیونکہ لیلۃ القدر ٹھیک ہے دیکھ رہے ہیں دونوں مجرور ہے ٹھیک ہے تو ہو سکتا ہے نعت منوط شک ہوا لیکن نعت منوط ہوتا تو الف لام یہاں بھی آتا نا جی تو اسی لیے قدر کی رات نعت مضاف مضاف الیہ میں معنی کیا نکلتا ہے کا اور کی کا تو قدر کی رات یہ معنی ہو گیا ٹھیک ہے تو فی لیلۃ القدر اچھا ٹھیک ہے اب سوال پیدا ہوتا آپ لوگ سے کہہ رہے ہیں پوچھ رہے ہیں سورۃ الفاتحہ میں کہاں پر ہے یہ باب افعال یعنی فارم ٹو افعل یفعل سورۃ الفاتحہ میں کہاں پر ہے کون بتا گیا کیا ہے کہ نہیں ہے سورۃ فاتحہ میں کہاں پر ہے افعل یفعل کہیں پر ہے دہلی پر ہاں جی اہدینا نہیں اہدینا نہیں اہدینا نہیں صراط الذین انعمت علیہم ہاں انعمت علیہم صراط الذین انعمت علیہم سمجھ میں آیا انعمت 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 کہاں سے آیا مادی کیا ہے اس کا انعمت ہٹا دے تو کیا بنے گا تا ہٹا دے تا ہٹا دے تو کیا بنے کہاں سے آیا یہ کیا بنے گا اس کا مادی مضارع ان فعل کیا بنے گا اس میں انعم ینعم ٹھیک ہے انعم ینعم انعم ینعم معنی کیا ہے اس کا انعم ینعم کا انعم ینعم اس نے انعام کیا انعام کرنا صحیح انعام اس نے انعم اس نے انعام کیا انعم ینعم انعام کرنا ٹھیک ہے انعام کرنا ٹھیک ہے اچھا یہاں بھی ترجمہ بھی اردو میں دیکھ رہے ہیں ان لوگوں کی راہ جن پر تو نے انعام کیا تو نے انعام کیا انعمت سے کیا ہو گیا انعام کیا تو نے یو گیو یو بیسٹوڈ فیور یو ہیو بیسٹوڈ فیور ٹھیک ہے انعام تو نے انعام انعمت ٹھیک ہے انعمت ٹھیک ہے کلیئر سمجھ میں آ رہا نا انعمت کیسے آیا انعم ینعم انعام کرنے والے کو کیا کہیں گے عربی میں پھر انعام کرنے والے کو کیا کہیں گے انعم ینعم سے بنا منعم ہاں اس کو یو کر دیں گے بس
मीम से बदल देंगे, मुनइम, मुनइम माने इनाम करने वाला, इनाम। अच्छा, इनाम लफ्ज खुद क्या है अरबी में? इनामुन क्या है? मस्दर है, मस्दर है। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत गलत समझ, ये समझ गया था, बहुत कुछ समझ गया अल्हम्दुलिल्लाह। इनाम ये मस्दर का सीगा, तो हम लोग उर्दू में जो इस्तेमाल कर रहे हैं, उर्दू तर्जमा कर रहे हैं, असल में अरबी का मस्दर है। इनाम, इकराम, ठीक है ना, एहसान, सब उर्दू तर्जमा उर्दू में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन असल में सब क्या है? मस्दर है, इनाम, एहसान, ठीक है। अच्छा, वो आयत याद है किसी को? या बनी इसराइल सूरतुल बकरा में, उज़्कुरू निअमती अल्लती, क्या उसके बाद? अनअमतु, हाँ, सूरतुल बकरा में क्या आ गया? अनअमतु आ गया वहां पे, ठीक है, अनअमतु आ गया। अच्छा, वही रखना एक मिनट। अच्छा, आयत खोल रहे हैं, ठीक है, ठीक है, देख रहे हैं, याद करो, उज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु, अनअमतु ये यहाँ पे आ गया, अनअमतु, मैंने इनाम किया। यहाँ पे अल्लाह सुब्हान व तआला कर रहे हैं, याद करो उस नेमत को, मेरे नेमत को याद करो, जिस जो जो मैंने इनाम किया तुम पर, ठीक है, इनाम किया तुम पर, ठीक है, तुम पर इनाम की, ठीक है, ये उर्दू में भी आ गया, ठीक है, अनअमतु, अनअमता, समझ में आ रहा है ना, क्लियर, ठीक है। इस तरीके से आयत है कुरान में, बहुत सारी मिसालें हैं। अच्छा, सूरतुल बकरा में वापस जाते हैं, मोमिनीन की मुत्तकीन की सिफात में से, ठीक है, सूरतुल बकरा में वापस शुरू शुरू की आयत में जाते हैं, इब्तिदा की आयत में ही जाते हैं। यहाँ पे आपको कहेंगे कि ढूंढना है। अच्छा, एक मिनट, पहले सिंपल ये रखते हैं, हाँ ये वाला देखिए, यहाँ पे कहाँ पर है ये बाब इफ़ाल है, यहाँ पे फॉर्म टू कहीं पर, जी सर, युन्फिकून, युन्फिकून, बहुत अच्छा, युन्फिकूना, कहाँ से आया युन्फिकूना, इसका मादी मुदारे, मादी क्या है? अनफका युन्फिकू, अनफका युन्फिकू, बहुत अच्छा, अनफका खर्च करना, टू स्पेंड, अनफका युन्फिकू, ठीक है, अनफका युन्फिकू, ठीक है, युन्फिकू मुदारे है, युन्फिकू का ये क्या है, ये करदान है, युन्फिकु, युन्फिकानी, युन्फिकूना, ठीक है, युन्फिकु, युन्फिकानी, युन्फिकूना, वो सब खर्च करते हैं, ठीक है, तो वमिम्मा रज़क़नाहुम, ठीक है, वमिम्मा, मिम्मा जो असल में ये क्या है यहाँ पे, ये असल में क्या है, मिन है, प्लस क्या है, मा है, याद रखिए इसको, मिम्मा क्या है असल में, मिन प्लस माँ, मिन का मतलब क्या होता है, से, और माँ का मतलब क्या है यहाँ पे, नहीं यार, जो, क्या माने होगा, जो, जो माने, बहुत अच्छा, जिससे या जो, तो मिम माँ, माँ रजक ना हूं, तो असल में माँ क्या है, रजक ना हूं, रजक, रजक ना, ये मुजर्रद फ़िल है, रजक यरज़ुकु, ठीक है, रजक ना, हमने रिज़्क दिया, हमने दिया, रजक ना हूं, हमने दिया उन्हें, रजक ना हम, हमने दिया उन्हें, हमने रिज्क अता किया उन्हें, ठीक है, मा रजक ना मतलब जो हमने रिज्क दिया उन्हें, समझ में आ रहा है, जो हमने रिज्क दिया, ठीक है, ठीक है, मैंने जो माल दिया, ठीक, इस तरीके से मा रजक ना हम, जो माल हमने दिया, जो रिज्क जो दिया हमने, मा रजक ना हूं, अब मिन लगा दीजिए, मिन, मिम मा रजक ना हो, जो हमने दिया, मिन यानी उससे, यानी उसमें से, उसमें से क्या करते हैं, युन्फिकूना, वो लोग खर्च करते, मुत्तकीन के औसाफ में से ये, मिम मा रजक ना हूं, युन्फिकून, मुत्तकीन के मुत्तकीन की औसाफ में से, ठीक है, समझ में आया ये चीज, या फिर दोहराए, समझ में आ गया ना, मिम मा रजक ना हूं भी क्लियर समझ में आया, मिम मा असल में क्या, मिन और मा, वमिम्मा रज़क़नाहुम, और हमने जो दिया, मा रज़क़नाहुम, जो हमने दिया, अब मिन का माना बैठाइए, जो हमने दिया मिन यानी मिम्मा, उससे हम, उससे वो लोग खर्च करते हैं, ठीक है,
समझ में आया? अच्छा, युकीमूना क्या उसी बाब में है, बाब इफ़ाल में है जो हम लोग अभी किए? क्या है उसी बाब में है? अकामा का मुदारे क्या? हाँ बहुत अच्छा, बारकल्लाहु फीक। अकामा युकीमु, युकीमु का गर्दान कर दी, युकीमु युकीमानी युकीमूना, ठीक है, युकीमु युकीमानी युकीमूना, ठीक है, समझ में आ रहा है? युकीमु युकीमानी कायम करना, वो युकीमून सलाता, वो लोग कायम करते किसको? नमाज को। वो युकीमून सलाता, ठीक है, सलाता। अब ये मनसूब क्यों है? सलातू क्यों नहीं है, सलाती क्यों नहीं है, सलाता मनसूब फतह क्यों है यहाँ पे? मफूल भी है, मफूल भी है। कायम करते हैं, क्या कायम करते हैं? व्हाट डू दे एस्टैब्लिश, ठीक है ना, दे एस्टैब्लिश सला, ठीक है, वो लोग कायम करते हैं नमाज को, कायम करते हैं। युकीमूना, तो अकामा युकीमू से निकला है ये, अकामा युकीमू युकीमू युकीमानी युकीमूना, ठीक है ये। अच्छा ठीक है, ये क्या है? क्या युमिनूना इसी बाब में से है या कुछ और बाब है? हाँ बहुत अच्छा। असल में ये फेल क्या था, ये ऐसा है, ओरिजिनली ये थोड़ा सा चेंज हुआ इसमें, ये असल में ऐसा था, ठीक है, ये देखिए दिखाई दे रहा है ना, अमना नजर आ रहा है ना, ये ऐसा है असल में, अमना, ठीक है, इसको यहाँ लिखते हैं, ये असल में क्या है, ऐसा है, ठीक है, ये है ऐसा, दो हमजा है, अ अमाना, उस बाब में चला गया, अ अमाना से क्या बनेगा, ये युमिनु, ठीक है, वही बाब हुआ ना, बाब इफ़ाल हुआ ना, अफ़अला युफ़इलु, अ अमाना ईमान लाना, अ अमाना उसने ईमान लाया, अ अमाना युमिनु, ठीक है, अ अमाना युमिनु, ठीक है, तो ये युमिनु का जो है ये गर्दान हुम का, सब हुम का गर्दान आ रहा है, युमिनु युमिनानी युमिनूना, युमिनु युमिनानी युमिनूना, समझ में आ रहा है ना, कोई प्रॉब्लम समझने में इसको? ये गर्दान आपको याद करना होगा, ठीक है, गर्दान याद करना पड़ेगा, खराजा यखरुजु, पहले नॉर्मल गर्दान, जो फेल मादी का गर्दान तो ईजी है, मुदारे का गर्दान याद पढ़ेंगे 10 बार 15 बार करेंगे याद हो जाएगा इंशाल्लाह, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। युमिनु जैसा करते युखरिजु यखरुजु यखरुजानी यखरुजूना, वैसे ही युमिनु युमिनानी युमिनूना, ठीक है। अब इसमें एक सवाल हो सकता है कि ये जो अमना है ना, ये ऐसे मादी में थोड़ा चेंज हो जाता है, ये अमना, ये जो पूरा है मादी, ये थोड़ा चेंज करे, अमना दो हमजा टकरा रहा है, सेकेंड हमजा पे सुकून है, तो इसको आसानी के लिए क्या करते हैं, इसको आसानी के लिए जो है ये दूसरे वाले हमजा को मद कर अलिफ बना दिया जाता है, इसको अलिफ बना, सेकंड हमजा को ना अलिफ बना दिया जाता है, तो अब ये कैसा पढ़ा जाएगा, आमना, अमना नहीं, अमना नहीं बल्कि क्या, आमना, ठीक है। अब इसको शॉर्ट करके अब मद भी, मद ऐड कर सकते हैं इसके बदली में, ऐसा लिख सकते हैं क्या, आमना, समझ में आया ये चीज़ क्या लिखे हैं, ये समझे, आमना, ये फेल आमना है, आमना जो ओरिजिनली क्या था, अमना, तो आमना युमिनु, अगर मादी मुदारे लिखना हो इस फेल का तो ऐसे लिखेंगे, आमना, ठीक है, युमिनु युमिनु, क्लियर, समझ में आया, कोई प्रॉब्लम? जो असल में ये आ जो था ना, असल में अ था, अमना, दो हमजा था, सेकंड हमजा पे सुकून था, पढ़ना मुश्किल हो जा रहा, अमना रोक के झटका देके पढ़ना पड़ा, इसको अलिफ बना दिए तो आमना ईजी हो गया पढ़ना, ये समझ में आया, ये चेंज किए हम लोग जी, समझ में आया ये चीज जी, जी ठीक है, ये इम्पोर्टेंट, ये सब कुरान कुरान में इस्तेमाल है, ठीक है, तो ठीक है ना, ये युमिनूना असल में आमना से, आमना युमिनु, आमना आमना था जो आमना इजी आसानी के लिए हो गया। अच्छा
और ठीक है ये, और बहुत सारी मिसालें कुरान में, ये जो फॉर्म टू है या फॉर्म फोर है, फॉर्म फोर है या बाब इफ़ाल, बहुत भरपूर इस्तेमाल है, ठीक है, भरपूर इस्तेमाल है। आप ऐसा सर्च करके देख सकते हैं, बहुत सारी मिसालें आपको यहाँ पे मिल जाएगी। अद खला युद खिलू, ठीक है, ऐसे बहुत बहुत एग्जाम्पल्स है, ठीक है। और जो है एक मिसाल जो आपको बता देते ठीक रहेगा, देखिए ये सूरतुल सूरह आराफ की आयत है, ठीक है, बहुत सारे अंबिया का किस्सा उसमें बयान किया गया है लाइन बाई लाइन, एक एक लाइन करके, और तमाम अंबिया जो है वो जो बयान करके उसमें तीन लाइन से अलग अलग अंबिया का है, नबी का किस्सा है, और उसमें देख सकते सब सब नबी क्या कह रहे हैं कि यहाँ पे अबलग तुकुम, ठीक है, ये मतलब सीगा तीन बार इस्तेमाल है सूरतुल सूरह आराफ में, ठीक है। तो जैसे कि फ़ाइन तवल्लव, अगर वो लोग क्या एराज करे, अगर वो लोग मुंह मोड़ दे, ठीक है ना, अगर वो फ़कत अबलग तुकुम, अबलग तुकुम, ठीक है, अबलग तुकुम, यहाँ पे देख रहे हैं, उसके बाद देखिए लकद अबलग तुकुम, उसके बाद फिर से लकद अबलग तुकुम, इसमें से एक पकड़ लेते हैं फतवल्ल अनहुम, ठीक है, नबी मुड़े उन कौम के लोगों से, वकाला और कहा या कौम मेरे कौम के लोग, लकद अबलग तुकुम, बेशक अबलग तुकुम, अबलग तु ये क्या कैसा सीखा है, कहाँ से आया है, अबलग तु अबलगा से आया, अबलगा मतलब क्या होता है, अबलगा तबलीग, हाँ पहुंचा देना, बहुत अच्छा पहुंचा देना, युबलिगु ये बलगा यबलुगु पहुंचना, इसका मुजर्रद क्या है, बलगा यबलुगु, ठीक है, और अबलगा युबलिगु पहुंचाना, बलगा पहुंचना, अबलगा किसी को पहुंचाना, ठीक है। तो अबलग तु मतलब मैंने पहुंचा दिया, तो नबी कहते हैं क्या, लकद अबलग या कौमी लकद अबलग तु कुम, बेशक अबलग तु मैंने पहुंचा दिया कुम तुम्हारी तरफ, ठीक है, क्या पहुंचा दिया, रिसालत रब्बी, मेरे रब का रिसाला पैगाम पहुंचा दिया, रिसालत रब्बी, समझ रहे हैं, यहाँ पर वही है इससे पहले वाली आयत में भी, ठीक है, अबलग तु कुम, यहाँ पर वही रिसाला, यहाँ पर जमा रिसालाती रब्बी, ठीक है सर, ऐसे बहुत सारी मिसालें हैं, ठीक है, अच्छा ये वाला हिस्सा तो हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। कोई सवाल है यहाँ पे, जी अबलग तु, हाँ थोड़ा सा अब क्या करते हैं हम लोग एक बार फॉर्म वापस फॉर्म टू भी देख लेते हैं, ठीक है, फॉर्म टू थोड़ा सा देख लेते हैं ताकि वो भी रिवीजन हो जाएगा, ये टेबल नजर आ रहा है, ये टेबल वापस वही वाला स्लाइड नजर आ रहा है क्या, जी जी सर जी नजर आ रहा है, ठीक है। तो एक बार हम लोग क्या करते, पुराना एक बाप था उसको भी देख लेते हैं, ठीक है, एक मिनट, पुराना मैंने उसको पहले हम लोग किए थे, वो फॉर्म टू है, ठीक है, हाँ फॉर्म में हम गड़बड़ कर दे रहे बार बार, ठीक है, फॉर्म टू दूसरा जो बाब है, ठीक है, और इसको कहते हैं बाब तफील, बाबे तफील कहते हैं इसको, एक मिनट ध्यान दे रहा सही,